उफ, इतनी एडिटिंग देखकर पता ही नहीं चलता कि रियलिटी क्या है। इसीलिए सच्चाई का पता लगाने आज मैं आ गई हूँ खुले आसमान के नीचे, जहाँ मेरी पेंटिंग किसी रेफरेंस इमेज के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होगी, बल्कि मेरी पेंटिंग में वो सारे एलिमेंट्स होंगे जिसे मैं अपनी आंखों से सच में देख पा रही हूँ। सच बताऊँ तो खुली हवा में पेंटिंग करने का भी अलग ही मजा है। हर चीज के रियल कलर्स, अलग शेप्स और टेक्सचर सब कुछ साफ साफ दिखता है, जो कि फोटोज में कहीं न कहीं खो से जाते हैं। और ये मेरी एक छोटी सी कोशिश थी रियलिटी के करीब पेंटिंग बनाने की। आई होप आपको इसे देखने में उतना ही अच्छा लगा होगा जितना मुझे बनाने में लगा।